एक दिन शहर के बीचों बीच एक हवाई जहाज अचानक तकनीकी खराबी के कारण नियंत्रण खो बैठा। लोग चीखने लगे, अफरा तफरी मच गई। जहाज एक ऊंची इमारत से टकरा गया। चारों ओर धुआं और आग फैल गई। दमकल कर्मियों ने जान की बाजी लगाकर कई लोगों की जान बचाई। पायलट ने आखिरी समय तक जहाज को आबादी से दूर ले जाने की कोशिश की, लेकिन किस्मत ने साथ नहीं दिया। उस वीर पायलट को सभी ने सलाम किया। यह हादसा सबको एक सबक दे गया, जिंदगी कभी भी बदल सकती है। ऐसी और कहानियों के लिए सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करना न भूलें।